तो भाई आज रखूँगा बड़ा सा डला, जिससे कि ये सारी खुशी खुशी पेट भर लें। आज अपना आज बड़ा सा डला है और आज मेरा पेपर भी है। यो देख लो, फिर रही है, मिल गई। कहाँ गई? कैमरे में नहीं दिख रही, वैसे तो दिख रही। हाँ यो रही यो बैठी पहाड़ पे। बस ये भी रोड़ा पा देगी। आ गया जी, आ गया, रोटी आ गई। फिर ये सारी खुशी खुशी मनु आशीर्वाद देती रहेंगी और वहाँ मेरा पेपर बढ़िया होता रहेगा। इसी आशा पेपर देने जा सकूँ मैं। पढ़े तो मैंने 3 ही क्वेश्चन है जिनमें एक आवागा सिर्फ, बाकी कुछ नहीं आता मनु। चलो ठीक है, मैं तैयार होकर जूते पहन लूँ नीचे जाके, उसके बाद बाकी काम करने हैं। सूरज 1 नंबर का निकल रहा है। तो ठीक है गाइस, राम राम। ये सारा ख़त्म कर देंगे या नहीं वो शाम तक आके देखते हैं।
भले कर दे। भाई मैं रोटी खा रहा हूँ पेपर देने के बाद, टेंशन कम करके। और मेरा दोस्त आ रहा है दूर दराज दुनिया छोड़ के मेरे पास आ गया, भूला भटका। मतलब कर दिया, नहीं करना था। चल कह देंगे मैडम नू, बैठ जा यहाँ, बैठ जा, छाऊं इधर ही है। अपनी क्लास में आई थी, क्या कह रही थी? कह रही बिना वो वाला करो खुद से। बिना वो वाला? हाँ तो वही करा है, C4H10 वाला ही करा है। नहीं करना था। H10 जो है था पेपर में वही करा है वो तो नहीं लगाया ना। आता था तेरे को? 4 बन गए थे, CH3 CH2 CH2 CH3, उसको बीच में से काट दिया। 3-2 सिंगलेट बन रहे हैं, ये बन रहा आंसर। बस बना दिया मैंने तो, जो आया बन गया, जितने मिल जाएंगे। अरे इतना नहीं सोचे करते मेरे भाई, मैं करे आया बस, कुछ ना कुछ करे आया हूँ। मैंने छोड़ दिया यार। रोटी खा ले, आजा आजा, सामने बैठ दिया वाला। सामने ही बैठ जा। देख रहे हो गाइस कितने शरीफ दोस्त हैं मेरे। तू ही और किस तरह? आजा खा ले, इधर मुंह कर ले। हाँ भाई सामने तो गाइस सो के उठाऊँ, 2 घंटे सोया कॉलेज से आके, फिर खाना खाया, अभी 5 रोटी खा गया, बहुत बढ़िया लग रही थी। अब लग रहा है रात को नींद आएगी, पर आज ये तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पेपर का पता लग गया थोड़ा थोड़ा सा कि क्या आने वाला है, मतलब इम्पोर्टेंट पता लग गया। तो मैं वो इम्पोर्टेंट अब रट लूँगा, क्योंकि मैंने यही याद आता है, मैं रट्टा मार का अगले दिन जाकर वॉमिटिंग कर दूँ, मेरे याद समझ कुछ नहीं आता है ना। तो अब मैं सारे काम ख़त्म कर दिए, अपलोड हो गया वीडियोस, बस थंबनेल और टाइटल डालने हैं सारे चैनलों पे, और उसके बाद काम ख़त्म है अपना। टेक वीडियो भी बनानी है, टेक रील, और कार ऑटोमोटिव वाले चैनल की वीडियो बन गई है। आज से मैं शुरू कर रहा हूँ, उसमें मेशिनली वीडियो आएगी डेली, तो आज मैंने पहले बना दी है। और व्लॉग अब बन ही गया, ये अभी कर दूँगा। शॉर्ट्स आज रह गए हैं, शॉर्ट्स नहीं मैं बना पाया क्योंकि एग्ज़ाम था, तो दिन में दिमाग में ही नहीं रहा मेरे। एंड आज व्लॉग एडिट भी नहीं करूँगा, तो कल वाला ही आज डाल दूँगा। आज वाला एडिट देखता हूँ यार, कल करना पड़ेगा, कल एग्ज़ाम के बाद कल कर लूँगा। तो ऐसे चलते हैं, बाकी काम ठीक है। मेरे पास वीडियो पड़ी है आज के लिए, तो मैंने अपलोड कर रखी है ऑलरेडी, बस थंबनेल वगैरह बना के मैं पढ़ने बैठ जाता हूँ। तो ठीक है गाइस, करते रहो काम तुम भी, ऐसे ही आगे बढ़ते रहो। राम राम।